कॉम्प्लेन ऑफ रनिंग नोज, नोज ब्लॉक एंड ड्राई कॉफ। ट्रीटमेंट है टैबलेट मोन्टीना एल, कॉम्बिनेशन है मोन्टीलुकास्ट एंड लेवोसिट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड। इसे रात में सिर्फ एक टैबलेट दिया जाता है। सेकंड है कैप्सूल इजी ब्रीथ, जिसे दिन में 2 बार स्टीम दिया जाता है। थर्ड है सिरप डेक्स्ट्रोमेथर्फेन, जिसे दिन में 2 बार 10 ml देते हैं। फोर्थ है ओट्रीवेन नेजल स्प्रे, जिसे दिन में 3 बार नेजल स्प्रे देते हैं। एंड अवॉइड दी जाती है डेयरी प्रोडक्ट एंड कोल्ड ड्रिंक्स।